मेरे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपको इस इमरजेंसी लाइट के रिपेयर के बारे में बताऊंगा। इसको हमने पहले भी रिपेयर किया था, अगर आपको याद होगा। जो लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं या जिन्होंने नहीं देखी तो वो मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इसके अंदर पहले भी हमने रिपेयर अटैम्प्ट की थी, उस वक्त ये सक्सेसफुली रिपेयर हो गया था। लेकिन कुछ अरसे के बाद इसमें एक मसला दोबारा आया है। मसला क्या है कि ये चार्ज नहीं करता, काम नहीं कर रहा। ठीक है जी, ये देखें इसकी लाइट रोशन हो रही है, लेकिन ये जो सस्टेंड चार्ज है उसी के ऊपर बस ये काम इस वक्त है। नया चार्ज ये नहीं पकड़ रहा। यानी यहाँ से इसकी 220 वोल्ट की कनेक्शन है। ये देखें इसकी केबल, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पे लगाई हुई है। ये जब आप पावर में लगाएं तो ये यहाँ पे चार्जिंग एलईडी जो है वो नहीं आती, ये चार्ज नहीं कर रहा। प्रॉब्लम क्या हुई थी इसके साथ? प्रॉब्लम बहुत डिस्टिंक्ट थी। इसकी प्रॉब्लम ये हुई थी कि जो हमारी वापडा पावर कंपनी के जो मुर्तिदीन हैं, उन्होंने मेरे केबल, घर की जो केबल आ रही है उसको फ़ेस टू फेस कर दिया था, जिसकी वजह से कोई 425 वोल्ट घर में आ रहे थे, तो उसकी वजह से ये जल गया। तो मेरे जो है तो एक ये लाइट, इमरजेंसी लाइट, एक डंकी पंप की मोटर, एक ट्यूबलाइट, एक एलईडी लाइट और एक 100 वाट की लाइट, ये चीज़ें ख़राब हो गई थी। तो जो है तो इसके ऊपर एक एक करके हम वीडियो बना रहे हैं। आज की वीडियो इसके ऊपर है, तो इसको मैं आपको टेस्ट करने का तरीका भी बता देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर सीधा जो पावर है वो जाती है एक ट्रांसफार्मर पे। तो हम इसको ट्रांसफार्मर के तौर पे टेस्ट कर सकते हैं। देखें यहाँ पे मैं इस मीटर को अटका देता हूँ। ठीक है जी, आप रीडिंग देखें। यहाँ मीटर जो है मेरा ये इस वक्त डायोड की रेंज पे है, तो हम इसको चेंज करके ओम रेंज पे कर देते हैं। ओम रेंज पे देखिए, तो जब हम इसको मीटर के प्रॉप्स को मिलाते हैं 0 ओम हो जाता है। आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है कैमरे की। ठीक है जी, अब मैं इसको यहाँ पे जो है इसकी 2 प्रोंग्स जो हैं, जो ये हैं, इनके ऊपर मिलाता हूँ। तो यहाँ मुझे कुछ रेजिस्टेंस मिलनी चाहिए ट्रांसफार्मर की, कुछ 500 ओम या 1 किलो ओम तक की रेजिस्टेंस जो है, जो कि वाइंडिंग की होती है, वो मिलनी चाहिए। लेकिन आप देख सकते हैं कि मीटर OL शो कर रहा है। OL का मतलब होता है आउट ऑफ लिमिट्स। OL का मतलब ओवरलोड नहीं होता, आउट ऑफ लिमिट्स होता है, जैसा कि इस वक्त OL शो हो रहा है। ठीक है जी, मीटर के ऊपर ये मीटर के प्रॉब्स यहाँ लगी हुए हैं इसके ऊपर, तो इसका मतलब ये ओपन सर्किट हो चुका है। ट्रांसफार्मर की जो प्राइमरी वाइंडिंग है वो जल चुकी है। ठीक है जी, ख़राब है। अब हम इसको जो है तो रिपेयर करेंगे। दोस्तों ये इसकी जो केबल वाली साइड है, ये देखें आप। ठीक है जी, मेरा ख्याल आपको नज़र आ रही होगी, ये केबल वाली साइड है। इस साइड पे हम इसको खोलते हैं। इसके 3 बोल्ट हैं यहाँ पे। तो इसके लिए ये देखें तो मेरे पास 10 मिलीमीटर सॉकेट ड्राइव है। ठीक है जी, ये 10 मिलीमीटर सॉकेट के ज़रिए आप इसको खोल सकते हैं। अगर आपके पास छोटी सॉकेट है किसी भी किस्म की, तो आप इसको खोल सकते हैं इस तरीके पे। तो ये 10 मिलीमीटर के जो 3 बोल्ट हैं, ये आपने खोलने हैं। इन्हीं के ज़रिए कवर जो है ये अटकाया हुआ है, और इसके नीचे फिर सर्किट है, वो फिर मैं आपको डिटेल दिखाता हूँ कि उसमें क्या प्रॉब्लम हुई है, क्या हो सकता है, कहने का मतलब। ठीक है जी, जो प्रॉब्लम था वो मैंने बाहर से आपको दिखा भी दिया कि इस तरीके से इसमें वाक़या हुआ है। तो ये 3 बोल्ट निकालने से देखें तो ये कवर बाहर हो गया। ठीक है जी, अब हम आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या सिलसिला है। पहले भी आपने इसके सर्किट को देखा है, ये इसका सर्किट है। ठीक है जी, वो ये है कि ये जो ट्रांसफार्मर है ये इसको पावर अप कर रहा है। आगे ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ है और आगे ये पूरा सर्किट है। ठीक है जी, इसको ये पावर अप कर रहा है। ये ट्रांसफार्मर जो है ये ख़राब हो चुका है। मैं इस सर्किट को यहाँ से निकालता हूँ, उसके बाद फिर आपको दिखाता हूँ कि इसमें हमने क्या सिलसिला करना है। इसके लिए हमें एक जो है तो फिलिप्स बिट चाहिए, फिलिप्स बिट जैसा कि ये है। ठीक है जी, इसको मैं निकाल लेता हूँ। अब हमें सॉकेट की ज़रूरत नहीं है, इंस्टेड हम फिलिप्स बिट लगा के ये जो 2 फिलिप्स स्क्रू हैं इनको निकालेंगे। ठीक है जी, एक फिलिप्स स्क्रू निकला, बिल्कुल इसी अंदाज पे दूसरा भी। ठीक है, दूसरा स्क्रू भी मैंने निकाल लिया। अब ये देखें तो बड़े आराम से हम सर्किट को बाहर निकाल लेते हैं। सर्किट ये हमारे हाथ में आ गया। ठीक है जी, अब होता क्या है कि जो है आपका यहाँ से ये पावर आ रही है। देखें यहाँ से ये पावर आ रही है, इसके अंदर दाखिल हो रही है, और ये 2 ट्रेसेस जो हैं ये ट्रांसफार्मर की तरफ जा रहे हैं। ये ट्रांसफार्मर है।
ठीक है जी, ये ट्रांसफार्मर है, इसकी तरफ ये 2 ट्रेसेस जा रही हैं, यहाँ और यहाँ पावर दी गई है। अब गौर करने वाली बात है कि यहाँ अगर हम मीटर लगाएंगे तो यहाँ हमें 220 वोल्ट या 220 वोल्ट मिलेंगे। ठीक है जी। अच्छा, ट्रांसफार्मर को अगर आप गौर से देखें तो इसके ऊपर कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, ये बहुत गौरतलब हैं। ठीक है जी, आप देखेंगे तो इसमें आपको समझ आ जाएगी। ये लिखा हुआ है CHK 10336 48.1201 PRI, ये प्राइमरी है। ठीक है जी, 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज 60 हर्ट्ज 1-6। अच्छा, इसके बाद एक फ्यूज़ की अलामत है और 131 डिग्री सेल्सियस ये लिखा हुआ है। ये बहुत अहम चीज़ है। ठीक है जी, ये आपको पता नहीं होगा, इसका शायद कुछ दोस्तों को शायद पता हो। ये होता यह है कि कुछ ट्रांसफार्मर के अंदर फ्यूज़ जो है वो एम्बेड किया हुआ होता है। इसके वाइंडिंग के अंदर एक फ्यूज़ लगाया होता है जो कि 131 डिग्री सेल्सियस पे पिघल जाएगा या मेल्ट हो जाएगा। ये बहुत ही सेंसिटिव किस्म का फ्यूज़ होता है। ठीक है जी, आप इसको जो ही सिल्वर समझें। और जो है तो ये जो है ये फ्यूज़ सिलिकॉन का फ्यूज़ होता है, 131 डिग्रीज़ के ऊपर ये मेल्ट हो जाएगा। ठीक है, जिसकी करंट की रेटिंग कोई नहीं होती लेकिन टेम्परेचर रेटिंग होती है, क्योंकि टेम्परेचर वाइंडिंग गर्म होती है तो गर्म होने पे ये पिघल जाता है। ठीक है जी। अच्छा, सेकेंडरी जो है 12 वोल्ट 8 वोल्ट एम्पेयर 8 वोल्ट एम्पेयर, ये इसकी वाट समझ लो। ठीक है जी, ये इसकी रेटिंग है 8 वाट के करीब या 8 वाट से कुछ कम। ठीक है जी, और 12 वोल्ट इसकी सेकेंडरी है, ये सेकेंडरी है। ठीक है जी, और 40 डिग्रीज़ पर ई, ये इसका कुछ टेम्परेचर रेटिंग है कि इस तक ये चल सकता है, कुछ इस तरह से है। लेकिन मेन चीज़ ये फ्यूज़ है। अच्छा, फ्यूज़ क्या होता है? फ्यूज़ ये होता है कि प्राइमरी सर्किट जो इसका है उसमें फ्यूज़ लगाया होता है। मैं आपको थोड़ा सा पेपर के ऊपर अगर दिखाने की कोशिश करूं, शायद आपको उससे बेहतर समझ आ जाए कि ये होता है कि अक्सर जो अच्छी कंपनियां हैं, जैसे कि ये एक जर्मनी की कंपनी का बनाया हुआ है, तो इसमें ये होता है कि अगर आपका पास ये इस तरह का एक ट्रांसफार्मर है, ठीक है जी, तो इन्होंने ये किया होता है कि ये ट्रांसफार्मर का एक वाइंडिंग, अच्छा इसके बाद फिर एक फ्यूज़ का इस तरीके से किया होता है कि एक फ्यूज़ इसके अंदर इस तरीके का लगाया होता है और फिर एक टर्मिनल बाहर निकाला होता है। ठीक है जी। अच्छा, ये टर्मिनल भी बाहर निकाला होता है। अब हम ये क्या करते हैं, ये यहाँ पे 220 वोल्ट अप्लाई करते हैं। 220 वोल्ट या 230 वोल्ट यहाँ पे अप्लाई किया जाता है, ये खाली छोड़ दिया जाता है। ठीक है जी। होता यह है कि ये यहाँ पे इस फ्यूज़ के थ्रू इसको पावर मिलती है इस ट्रांसफार्मर को। तो अगर 131 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर आ जाए तो ये फ्यूज़ मेल्ट हो जाएगा। ठीक है जी, और वाइंडिंग बच जाएगी। ये होता है इस मकसद के लिए। अच्छा, अगर ये ऐसा कहीं हो जाए तो फिर क्या होता है कि आप यहाँ और यहाँ 220 वोल्ट अप्लाई कर लेंगे, ठीक है जी, लाइन की, तो फिर आपका ट्रांसफार्मर भी चल पड़ेगा। ठीक है जी, लेकिन ये फ्यूज़ प्रोटेक्शन ख़त्म हो जाएगी। तो ये फ्यूज़ चूँकि जल चुका होगा, वाइंडिंग के अंदर होता है, तो आप इसको चेंज नहीं कर सकते। इंस्टेड आप इसको बस फिर ट्रांसफार्मर को इस्तेमाल कर लीजिए और अपना काम निकाल लीजिए। ठीक है, इससे कुछ नुकसान नहीं होता। और यहाँ पे इसकी फिर सेकेंडरी होती है। ठीक है जी, तो इससे कुछ नुकसान नहीं होता अगर आप यहाँ इस्तेमाल कर लेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा कि नेक्स्ट टाइम फ्यूज़ प्रोटेक्शन नहीं होगी तो अगर कोई हाई वोल्टेज आए जिस तरह की ये इस वक्त हुआ था, तो ये ट्रांसफार्मर जल जाएगा। ट्रांसफार्मर जल जाए कोई नहीं मसला, लेकिन इस वक्त तो ये यूज़ हो जाएगा ना। ठीक है, तो हम वो करने लगे हैं कि इस वक्त यूज़ हो जाए। अब अगर कोई ज़्यादा दानश्वर बंदा होगा, वो ये कमेंट करेगा कि नहीं ये फ्यूज़ को रिपेयर, तो फ्यूज़ का रिपेयर नामुमकिन है क्योंकि वो ट्रांसफार्मर के अंदर है। ठीक है जी। अच्छा, वो ये भी कहना शुरू कर देगा कि नहीं रिप्लेसमेंट की क्या ज़रूरत है जनाब। अगर हम इसको इस्तेमाल कर सकें, रीयूज़ कर सकें, तो वो हमारे लिए बेहतर है। हो सकता है कि पूरी इसकी लाइफ टाइम में हमें दोबारा इसको चेंज ना करना पड़े, और हो सकता है कि अगर चेंज करना पड़ेगा तो फिर जब बुरे हालात होंगे तो उस वक्त हम चेंज कर देंगे। लेकिन इस वक्त चूँकि बुरे हालात नहीं आए तो हम इसको रिपेयर कर सकते हैं, तो हम इसको रिपेयर कर लेते हैं। ठीक है जी। अच्छा, अब अहम चीज़ मैं आपको दिखाने लगा हूँ, टेस्टिंग आपने करनी है और आपने कहाँ पे पावर लगानी है वो अहम चीज़ है। देखें, इस अपने मल्टीमीटर को जो है तो उस रेंज पे कीजिए, ये रेजिस्टेंस वाली रेंज पे। ठीक है, मैंने जैसे रेजिस्टेंस रेंज पे किया है, मेरा ख्याल आपको मुझे शायद नज़र आ जाए मेरे कैमरे की स्क्रीन के ऊपर। मुझे कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन बहरहाल मैं कोशिश करूँगा कि आपको मैं क्लियर कर सकूँ, क्लियर करके दिखा सकूँ। ठीक है जी। अच्छा, अब मैंने रेजिस्टेंस रेंज पे कर लिया है। अब ये 2 पॉइंट जो हैं यहाँ पर रेजिस्टेंस चेक कीजिए, इन्फिनिटी रेजिस्टेंस मिल रही है। ठीक है। अच्छा, अब इस तरह कीजिए कि यहाँ पे चेक कीजिए इन 2 पॉइंट्स पे, इन 2 पॉइंट्स पे हमें कुछ नहीं मिल रहा है इन्फिनिटी। ठीक है जी, ये भी नहीं है। अच्छा, नेक्स्ट पे जाइए, ये देखें यहाँ पे 358 ओम 358 ओम की रेजिस्टेंस हमें यहाँ मिल रही है। ठीक है जी, ये हमारा पॉइंट है।
अच्छा यहाँ देखें, यहाँ पे भी कुछ नहीं मिल रहा है। यहाँ पे देखें, यहाँ 358 ओम की रेजिस्टेंस मिल रही है। मसला ये हुआ कि ये हमारा प्राइमरी वाइंडिंग है, ये वाला, ठीक है जी। ये पहले तो ये था, इससे फ्यूज़ एक इसके अंदर लगा हुआ है इस तरीके से, यहाँ पे फ्यूज़ लगा हुआ है, जो फ्यूज़ मेल्ट हो चुका है, ठीक है जी। तो अब अगर हम ये करें कि इन दोनों को आपस में मिला लें तो हमारा काम चल पड़ेगा, ठीक है जी। यहाँ मसला सोल्डर करें एक जंपर को यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। देखें कहाँ से कहाँ तक करना है, ये वाले से ये वाले पॉइंट से ये वाले पॉइंट तक एक जंपर सोल्डर करना है। वजह इसकी क्या है? वजह यह है कि यहाँ पे हमें कंटिन्यूटी मिल रही है, तो ये ट्रांसफार्मर चल पड़ेगा, ठीक है। मैं आपके सामने जंपर को सोल्डर करता हूँ ताकि आपको नज़र आ जाए। ये एक छोटा सा वायर जंपर लीजिए इस तरह का, ठीक है जी। छोटे से तार का टुकड़ा है, इंसुलेटेड। अच्छा, यहाँ सोल्डर कीजिए जो मैंने आपको बताया था पहला पॉइंट, ठीक है जी। यहाँ सोल्डर कीजिए और उसके बाद इसको यहाँ पे सोल्डर कीजिए दूसरा पॉइंट, ठीक है जी। इसका दूसरा सिरा यहाँ सोल्डर कर लीजिए। ये मैंने सोल्डर कर दिया है। अच्छा, अब हम इसको दोबारा टेस्ट करते हैं मीटर पे। तो हमें जो है तो अब कंटिन्यूटी मिलेगी, जहाँ हमारी पावर है वहाँ पे हमें कंटिन्यूटी मिलना शुरू हो जाएगी। कंटिन्यूटी मिलने का मतलब ये काम करेगा, ठीक है जी। अब देखें यहाँ देखें, ये देखें 358 ओम की रेजिस्टेंस हमें मिल रही है। अच्छा, यहाँ देखें, पहले नहीं मिल रही थी, अभी 358 ओम की रेजिस्टेंस मिल रही है। 358 ओम की रेजिस्टेंस हमें मिल रही है। इसका मतलब ये हुआ कि हमने इसको रिपेयर कर दिया है, ठीक है जी। अच्छा, अब हम क्या करते हैं कि इसको ऑन करते हैं, ठीक है, क्योंकि फाइनल हमारा जो है वो ऑन है। अगर ये एलईडी ऑन हो गई तो इसका मतलब समझो कि ये सर्किट ठीक हो गया, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपके सामने करता हूँ, इसको इस तरीके से रखता हूँ, कैमरे के सामने करता हूँ और इसको 220 वोल्ट में लगाता हूँ। फिर देखिए, ठीक है, ये आपके सामने एलईडी रोशन हो गई, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा सर्किट दुरुस्त हो चुका है, ठीक है, और किसी किस्म का इसमें कोई फॉल्ट नहीं रहा। ट्रांसफार्मर का जो मसला था फ्यूज़ वाला, वो हमने निकाल लिया है, ठीक है। मैं इसको पावर ऑफ करता हूँ, दोबारा पावर ऑन करता हूँ, देखें इस तरीके पे है, ठीक है जी। ये अब पावर ऑन है, आपके सामने रेड एलईडी ग्लो कर रही है। तो ये चार्जिंग वगैरह सब मसला ठीक हो गया। मैं आपको चार्जिंग की वोल्टेज भी दिखा देता हूँ यहाँ पे, सही है। मीटर को वोल्टेज भी कीजिए और फिर जो है मैं आपको इसकी चार्जिंग वोल्टेज दिखा देता हूँ ताकि आपको टोटल तसल्ली हो जाए कि सब सही हो चुका है। ये 5 वोल्ट के करीब इस वक्त चार्जिंग पे जा रहे हैं, क्योंकि बैटरी चार्ज है, ठीक है जी। बैटरी की चार्ज के ऊपर होता है, जब बैटरी चार्ज हो तो कम वोल्टेज जाते हैं, बैटरी चार्ज ना हो तो ज़्यादा वोल्टेज जाते हैं। तो 5 वोल्ट के करीब चार्जिंग पे जा रहे हैं, जो कि इस वक्त सही की अलामत है, ठीक है जी। ये हो गई हमारी इसके ऊपर रिपेयर, और जो है तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। और बस अब हम इसको सारे को पैक कर देंगे और इस तरीके से इसको मुकम्मल कर देंगे। तो देखने के लिए शुक्रिया। उम्मीद करते हैं कि आपको, अगर आपके पास इस तरह का मसला आ जाए तो आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकेंगे किसी भी इक्विपमेंट में। तो देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो को थम्स अप ज़रूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए।